क्या दोस्तों तुमने कभी सोचा जब भी हम चीखते हैं तो आंख क्यों बंद हो जाता है? चीखना और आंख इनके बीच कोई लव स्टोरी है क्या? बेसिकली ऐसा इसलिए होता है जब हम बहुत जोर से चीखते हैं तो हवा भी उतनी स्पीड में आता है, 90 या 100 की स्पीड में। ब्रेन का सिस्टम को लगता है डस्ट और पार्टिकल्स आंख में चला जाएगा, इसलिए आछू करने से आंख बंद हो जाता है। सेकेंड में इसको नर्व कनेक्शन बोलते हैं। इसमें नाक और आंख ये दोनों एक साथ मेन नर्व सिस्टम के साथ कनेक्टेड होता है। नाक में जब इरिटेशन होता है आंख को सिग्नल चला जाता है। तुमने नोटिस किया होगा जब भी नाक में कुछ चला जाता है तो आंख में पानी निकलता है, क्योंकि ये दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है ना, एक को दर्द हुआ तो दूसरों को भी ऑटोमेटिक दर्द होता है।